हेलो फ्रेंड्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट एमसीक्यू सीरीज बेस्ड ऑन फील्ड क्रॉप। द फर्स्ट क्रॉप इज राइस, पार्ट फर्स्ट। द फर्स्ट क्वेश्चन इज द साइंटिफिक नेम ऑफ राइस इज, ऑप्शंस आर ओराइजा सटाइवा, ओराइजा ग्लेबेरिमा, ऑप्शन थ्री इज बोथ ए एंड बी एंड नॉन ऑफ दिस। द राइट आंसर इज बोथ ए एंड बी। द साइंटिफिक नेम ऑफ राइस इज ओराइजा सटाइवा एंड ओराइजा ग्लेबेरिमा बोथ। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज राइस बिलोंग टू विच फैमिली, ऑप्शंस आर ग्रेमिनी, पोएसी, ग्रास फैमिली, ऑल ऑफ दिस। द राइट आंसर इज ऑल ऑफ दिस। द राइस बिलोंग टू ग्रेमिनी एंड द पोएसी इज ए सब फैमिली ऑफ ग्रेमिनी एंड ऑल ग्रोस आर इंक्लूडेड इन ग्रेमिनी, सो ग्रेमिनी इज ऑल्सो नोन एज ग्रास फैमिली। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज ओरिजिन प्लेस ऑफ राइस इज, ऑप्शंस आर साउथ ईस्ट एशिया, USA, Indoburma, and fourth option is A and C both. The right answer is A and C both. The origin place of rice is Southeast Asia and Indoburma. The next question is sowing time of us rice is, options are June, July, April, May, June. The right answer is May, June. The sowing time of us rice is May, June. The next question is us rice is also known as, options are Aman rice, Boro rice, Autumn rice, none of this. The right answer is Autumn rice. The us rice is also known as Autumn rice. The next question is sowing time of Aman rice is, options are June, July, March, April, May, June, December and January. The right answer is June, July. The sowing time of Aman rice is June, July. Time of Boro rice is, options are November, December, December, January, October, July or August. The right answer is December, January. The sowing time of Boro rice is December and January. The next question is Aman rice is also called as, options are Kharif rice, Winter rice, both A and B and none of this. The right answer is both A and B. So Aman rice is also called a Kharif rice and Winter rice. The next question is Boro rice is also called as, options are Summer rice, Winter rice, Kharif rice, none of this. The right answer is Summer rice. Boro rice is also called as a Summer rice. All rice are cultivated in three seasons which are known as Us, Aman and Boro. The next question is in which rice logging does not occur, options are Indian Indica rice, Japonica rice, Javanica rice, all of this. The right answer is Japonica rice. Because the Japonica rice stem are short, so lodging does not occur. The lodging means falling down of crop due to air is known as lodging. The next question is Panicle is a type of inflorescence of which crop? Options are rice, lentil, urd, soybean. The right answer is rice. The panicle is a type of inflorescence of rice. The next question is lema plus palea together called as, options are hull, hull lema, palea hull, none of this. The right answer is hull. The lema plus palea together called as hull. The next question is in SRI system of rice, S stand for, options are system, swallow, same, none of this. The right answer is system. So SRI is stand for system of rice intensification. It is a sowing method of rice. The next question is SRI concept is increasing productivity of rice by changing management of, options are plant, soil, water and nutrient, all of this. The right answer. The next question is SRI first developed at which place? Options are China, USA, Madagascar, USSR. The right answer is Madagascar. SRI system of rice is developed at Madagascar. The next question is SRI system developed in the year? Options are 1963, 1983, 1945, 1993. The right answer is 1983.
SRI सिस्टम डेवलप्ड इन ईयर 1983. द नेक्स्ट क्वेश्चन, SRI सिस्टम डेवलप्ड बाय, ऑप्शंस आर SD लोनी, SD पीटर, MS स्वामीनाथन, नार्मनी बोरलॉग. द राइट आंसर इज SD लोनी. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, यील्ड ऑफ राइस इज इंक्रीज्ड बाय अडॉप्टिंग SRI इज, ऑप्शंस आर 50 to 60%, 30%, 50%, 50 to 90%. तो यील्ड ऑफ राइस इज इंक्रीज्ड बाय अडॉप्टिंग सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन इज 50 to 90%. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, राइस इज ए विच टाइप ऑफ प्लांट, ऑप्शंस आर शॉर्ट डे प्लांट, लॉन्ग डे प्लांट, डे न्यूट्रल प्लांट, नॉन ऑफ दिस. द राइट आंसर इज शॉर्ट डे प्लांट, राइस इज ए शॉर्ट डे प्लांट. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, सेल्फ पोलिनेशन ओकर्स इन, ऑप्शंस आर बाजरा, मस्टर्ड, ज्वार, पेडी. द राइट आंसर इज पेडी, पेडी इज ए सेल्फ पोलिनेटेड क्रॉप. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, टेस्ट वेट ऑफ बासमती राइस इज, ऑप्शंस आर 24 ग्राम, 26 ग्राम, 22 ग्राम, 21 ग्राम. द राइट आंसर इज 21 ग्राम. द बासमती राइस इज ए, टेस्ट वेट ऑफ बासमती राइस इज ए 21 ग्राम एंड द नॉर्मल राइस इज ए 24 ग्राम. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कार्डियल टेम्परेचर ऑफ राइस इज, ऑप्शंस आर 15 to 20 degree centigrade, 20 to 25 degree centigrade. थर्ड ऑप्शन इज 40 to 45 degree centigrade. फोर्थ ऑप्शन इज 30 to 32 degree centigrade. द राइट आंसर इज 30 to 32 degree centigrade. द कार्डियल टेम्परेचर इज ए सबमिशन ऑफ मैक्सिमम प्लस मिनिमम प्लस ऑप्टिमम टेम्परेचर इज नोन एज ए कार्डियल टेम्परेचर. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हलिंग परसेंट ऑफ राइस इज, ऑप्शंस आर 66%, 33%, 85%, 45%. द हलिंग परसेंट ऑफ राइस इज 66%. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, फर्स्ट ड्वार्फ वेराइटी ऑफ राइस इज, ऑप्शंस आर NT1, जया, NR8, TN1. द राइट आंसर इज TN1. इट इज डेवलप्ड एट ताइवान इन 1964-65 एंड जया इज ए मिरेकल राइस ऑफ इंडिया. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जगन्नाथ इज ए म्यूटेंट वेराइटी ऑफ, ऑप्शंस आर राइस, व्हीट, बार्ले, ओट. जगन्नाथ इज ए म्यूटेंट वेराइटी ऑफ राइस. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जगन्नाथ इज ए म्यूटेंट वेराइटी ऑफ TN1, T14, TN41, TN141. द राइट आंसर इज TN141, ताइवान नेटिव 141. इट इज ए म्यूटेंट वेराइटी ऑफ ताइवान 141. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, वर्ल्ड फर्स्ट हाई यील्डिंग वेराइटी ऑफ राइस डेवलप्ड बाय, ऑप्शंस आर इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट एंड सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट. द राइट आंसर इज सेंट्रल इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट. द फर्स्ट हाई यील्डिंग वेराइटी डेवलप्ड बाय IRRI. फर्स्ट वेराइटी इज IR8, 1966. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, मैक्सिमम राइस एक्सपोर्टर कंट्री इज, ऑप्शंस आर USA, चाइना, इंडिया, थाईलैंड. द राइट आंसर इज थाईलैंड. थाईलैंड इज अ मैक्सिमम एक्सपोर्टर ऑफ राइस. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, SRI इज इंट्रोड्यूस फर्स्ट टाइम इन इंडिया एट, ऑप्शंस आर पंजाब, तमिलनाडु, हरियाणा, वेस्ट बंगाल. द राइट आंसर इज तमिलनाडु. सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन मेथड ऑफ सोइंग इन राइस इज फर्स्ट एडॉप्टेड एट तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी एट तमिलनाडु. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, विच राइस वेराइटी इज रिलीज्ड बाय प्राइवेट सेक्टर, ऑप्शंस आर PHB 30, PHB 71, जया, रत्ना. द राइट आंसर इज PHB 71. PHB 71 इज अ प्राइवेट सेक्टर रिलीज्ड वेराइटी ऑफ राइस. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, मोस्ट क्रिटिकल स्टेज ऑफ राइस इज, मोस्ट क्रिटिकल स्टेज ऑफ इरीगेशन इन राइस इज, ऑप्शंस आर टिलेरिंग, जॉइंटिंग, रूटिंग, बूटिंग. द राइट आंसर इज बूटिंग. बूटिंग इज अ मोस्ट क्रिटिकल स्टेज ऑफ इरीगेशन इन राइस. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, फ्रूट ऑफ राइस इज कॉल्ड, ऑप्शंस आर ए ग्रेन, सीरियल, कैरियोप्सिस. द राइट आंसर इज कैरियोप्सिस. द कैरियोप्सिस इज ए फ्रूट टाइप ऑफ राइस. एक ने इज अ फ्रूट टाइप ऑफ सनफ्लावर एंड सेफ फ्लावर.
द नेक्स्ट क्वेश्चन इज वाइडली यूज एंड फर्टिलाइजर इन राइस इज ऑप्शन आर अमोनियम सल्फेट कैल्शियम सल्फेट यूरिया डाई अमोनियम फॉस्फेट. द राइट आंसर इज अमोनियम सल्फेट. अमोनियम सल्फेट इज वाइडली यूज इन फर्टिलाइजर इन राइस. वाइट आई ऑफ राइस इज ड्यू टू ऑप्शन आर कैल्शियम डिफिशियंसी मैग्नीशियम डिफिशियंसी सल्फर डिफिशियंसी आयरन डिफिशियंसी. द राइट आंसर इज आयरन डिफिशियंसी. वाइट आई ऑफ राइस इज कॉज्ड ड्यू टू डिफिशियंसी ऑफ आयरन एलिमेंट. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज किलर डिसीज ऑफ राइस इज ऑप्शन आर बैक्टीरियल ब्लाइट टुंग्रो वायरस ग्राफ ग्राम लीफ होपर बोथ ए एंड बी. द राइट आंसर इज बोथ ए एंड बी. सो द किलर डिसीज ऑफ राइस इज नोन एज बैक्टीरियल ब्लाइट एंड टुंग्रो डिसीज. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्रोमोजोम नंबर 2N ऑफ राइस इज ऑप्शन आर 42 24 36 56. द राइट आंसर इज 24. द क्रोमोजोम नंबर ऑफ राइस इज 24. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज 2N इज टू 24 इज द क्रोमोजोम नंबर ऑफ विच क्रॉप प्लांट. ऑप्शन आर बाजरा रागी वीट राइस. द राइट आंसर इज राइस. एंड द क्रोमोजोम नंबर ऑफ बाजरा इज 14. द क्रोमोजोम नंबर ऑफ रागी इज 46 एंड द क्रोमोजोम नंबर ऑफ वीट इज 42. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज गैस इमिटेड फ्रॉम राइस फील्ड इज ऑप्शन आर CH3 CO2 कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन मोनोऑक्साइड. द राइट आंसर इज मीथेन. द मीथेन गैस इज इमिटेड फ्रॉम राइस फील्ड एंड मीथेन गैस इज ऑल्सो नोन एज मार्सी गैस एंड बायोगैस. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज H2S कॉज विच डिसीज इन राइस क्रॉप. ऑप्शन आर ब्लाइट लीव स्पॉट रूट स्पॉट एंड अकोची. द राइट आंसर इज अकोची. अकोची डिसीज इज कॉज्ड ड्यू टू H2S टॉक्सिसिटी. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाई नाइट्रोजन लॉस इन राइस फील्ड बाय ऑप्शन आर लीचिंग रन ऑफ परकोलेशन डीनाइट्रिफिकेशन. द राइट आंसर इज डीनाइट्रिफिकेशन. हाईएस्ट नाइट्रोजन लॉस इन राइस फील्ड बाय डीनाइट्रिफिकेशन. बट इन ऑल ओवर द क्रॉप्स द हाईएस्ट लॉस ऑफ नाइट्रोजन ड्यू टू वोलेटाइलाइजेशन 60%. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज पेरा एंड उटेरा क्रॉपिंग सिस्टम इज कॉमनली रिलेटेड टू ऑप्शन आर वीट राइस बाजरा बार्ले. द राइट आंसर इज राइस. पेरा इज क्रॉप पेरा क्रॉपिंग सिस्टम इज अडॉप्टेड एट बिहार एंड उटेरा क्रॉपिंग सिस्टम आर अडॉप्टेड इन मध्य प्रदेश. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज पडलर इज रिलेटेड टू विच क्रॉप प्लांट. ऑप्शन आर वीट राइस बार्ले बाजरा. द राइट आंसर इज राइस. पडलर इज रिलेटेड टू राइस. द डेप्थ ऑफ पडलिंग इन राइस इज 5 cm एंड द ऑब्जेक्टिव ऑफ पडलिंग इन राइस इज टू मिनिमाइज लीचिंग लॉस ऑफ न्यूट्रिएंट. क्वेश्चन इज हाइड्रोथर्मल ट्रीटमेंट ऑफ राइस ग्रेन बिफोर मिलिंग इज टर्म्ड अस. ऑप्शन आर बॉइलिंग पर बॉइलिंग वाटर ट्रीटमेंट नॉन ऑफ दिस. द राइट आंसर इज पर बॉइलिंग. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच विटामिन इज कंजर्व्ड बाय पर बॉइलिंग ऑफ राइस. ऑप्शन आर विटामिन सी विटामिन डी विटामिन बी विटामिन B12 साइनोकोबाल्टामिन. द राइट आंसर इज विटामिन B12. विटामिन पर बॉइलिंग इन राइस इज डू फॉर कंजर्विंग विटामिन B12. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज सीड रेट इन डीपॉक मेथड ऑफ राइस फॉर राइस इज ऑप्शन आर 3 to 4 kg पर स्क्वायर मीटर. द नेक्स्ट ऑप्शन इज 10 to 10 kg पर स्क्वायर मीटर 15 kg पर हेक्टेयर 3 to 4 kg पर हेक्टेयर. द राइट आंसर इज 3 to 4 kg स्क्वायर मीटर. द सीड रेट ऑफ डीपॉक मेथड फॉर राइस इज 3 to 4 kg पर स्क्वायर मीटर. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज एरिया रिक्वायर्ड फॉर सीडलिंग प्रिपरेशन इन डीपॉक मेथड इज ऑप्शन आर 40 to 50 cm², 70 to 80 cm², 75 to 80 cm², 25 to 30 cm². The area required for seedling preparation in Dipong method is 25 to 30 cm². The next question is miracle rice of India is options are Padma, Pusa RH10, Sita, Jaya. The right answer is Jaya. Jaya variety of rice is known as miracle rice of India. The next question is gene responsible for dwarfness
इन राइस इज ऑप्शंस आर N10, टियाजिनेट, ओराइजिन 10, डीजी वुजेन. द राइट आंसर इज डीजी वुजेन. डीजी वुजेन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ड्वार्फिनेस ऑफ राइस इन. नेक्स्ट क्वेश्चन इज खेरा डिसीज ऑफ राइस इज ड्यू टू डिफिशियंसी ऑफ ऑप्शंस आर आयरन, बोरोन, फॉस्फोरस, जिंक. खेरा डिसीज ऑफ राइस ड्यू टू डेफिशिएंसी ऑफ जिंक. इट इज अ नर्सरी डिसीज. नेक्स्ट क्वेश्चन, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑप्टिमम सोइल पीएच रिक्वायर्ड फॉर ग्रोइंग राइस इज ऑप्शंस आर 7 to 8, 6 to 7, 3 to 4, 4 to 6. द राइट आंसर इज 4 to 6. राइस क्रॉप रिक्वायर्ड एसिडिक सोइल फॉर कल्टिवेशन. थैंक यू.